बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमाई या अंगदाई लेना, अंगल या चटखाना। जमाई के वक्त आवाज़ निकालना, सबके सामने अंगदाई लेना बुरी बात है। खांसने जमाई लेने आवाज़ निकालने के वक्त अपना मुंह सामने से दूसरी तरफ फिर लो। अब मुंह के सामने हाथ रख लो। उस वक्त बातें न करो, चुप हो जाओ। उस वक्त बातें करने से बुरी आवाज़ मुंह से निकलती है। अगर बार बार जमाई या खांसी या छींक आए तो लोगों के पास से उठकर चले जाओ। यह बुरी बात है कि लोगों के पास बैठे रहो और खांस खांस कर या बार बार छींक कर लोगों को परेशान करो। जब तुमको छींक आए अल्हम्दुलिल्लाह कहो और दूसरे आदमी को छींक आए और वह अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो तुम यरहमुकल्लाह कहो। हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही तालीम है। मुंह से सीटी न बजाओ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, अपने बड़ों के सामने नेंगे से जाना या बैठना बेतमीज़ी है। अगर तुम नेंगे से बैठे हो और तुम्हारा कोई बुजुर्ग आ जाए तो फौरन टोपी पहन लो।